तो गाइस सबसे पहले आप इंस्टाग्राम की वीडियो देख के उसके बाद इसका फनी कमेंट्स पढ़ते हैं। लेट्स गो। तुम आधा घंटा रुको, सिर्फ नहा लूं मैं, उसके बाद तुम लोगों को तुम्हारी औकात दिखाता हूँ। यार मैं इतना सुंदर क्यों हूँ? पता नहीं ऐसा क्या है मेरे चेहरे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सब मेकअप का कमाल है भाई। सुंदर नहीं चुचुंदर हो तुम। सुंदर मेकअप पावर।